الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما قال الله تبارك وتعالى الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ہم اس کی دی ہوئی توفیق سے آیت الکرسی پڑھ رہے تھے اور آیت الکرسی کے حوالے سے ایک چھوٹا سا تعارف کہ پچھلے دروس میں ہم نے پڑھا تھا اور ہم نے اللہ رب العزت کی الوہیت کے حوالے سے کہ اللہ رب العزت تمام مخلوقات کا الہ تمام مخلوقات کا معبود ہے تمام مخلوقات کا خالق و مالک ہے رازق ہے اس حوالے سے ہم پڑھ رہے تھے کہ آیت الکرسی ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ رب العزت بھی الہ ہے اور اس کے سوا کوئی الہ نہیں ہو سکتا تو اس کی وجہ کیا ہے ہم نے پڑھا تھا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنۃ ولا نوم اللہ جس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے وہی زندہ اور دوسروں کا قائم رکھنے والا ہے اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند یہاں تک ہم نے پڑھا تھا اللہ رب العزت نے فرمایا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے فرض آپ بھائی توجہ کیجیے گا یہ جو آپ انواع و اقسام کے پھل کھاتے ہیں اور اس پھلوں کو کھانے کے بعد جو راحت آپ کو ملتی ہے یہ پھل اللہ رب العزت کے ہیں یہ جو آپ کے گھر میں بچے کی پیدائش ہوتی ہے اس بچے کو گود میں اٹھا کر جو آپ اس سے کھیلتے ہیں جو شفقت اور پیار اسے دیتے ہیں بدلے میں جو معصومیت اس سے آپ کو ملتی ہے اور اس سے آپ کی آنکھوں کو جو ٹھنڈک ملتی ہے وہ بچہ اللہ رب العزت کا ہے اسی کی مخلوق ہے جو جانور چرند پرندہ آپ دیکھتے ہیں کہ جن سے آپ فوائد حاصل کرتے ہیں گوشت کے دودھ کے کھال کے خون کے یہ اللہ رب العزت کے ہیں یہ گرمی اور سردی آپ کے لیے جو آپ کی فصلوں کو پکاتی ہے آپ کے پھلوں کو پکاتی ہے یہ گرمی سردی اللہ کی ہے وہ پانی جس کو پینے کے نتیجے میں آپ کو زندگی ملتی ہے یہ پانی اللہ کا ہے وہ ہوا جو آپ استعمال کرتے ہیں کہ جس کے ذریعے آپ سانس لیتے ہیں زندہ رہتے ہیں یہ ہوا اللہ رب العزت کی ہے الغرض یہ کہ ہر چیز جس سے آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں یہ اللہ رب العزت کی ہے آپ کس کے ہیں آپ اللہ رب العزت کے ہیں
लहू माफिस समावाति व माफिल अर्ज। इसे दूसरी जगह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूं फरमाया है, लहू मुल्कु समावाति वल अर्ज व मा बैनहुमा, आसमान और जमीन और जो कुछ इनके दरमियान है सब अल्लाह रब्बुल इज्जत की मिल्कियत है, प्रॉपर्टी है। आप अल्लाह की प्रॉपर्टी हैं, जिससे आप फायदा उठा रहे हैं वो चीजें अल्लाह रब्बुल इज्जत की प्रॉपर्टी है। और समझें जरा इस बात को, आप किसी की प्रॉपर्टी को बगैर उसकी इजाजत इस्तेमाल कर रहे हैं। ये पता, आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की मिल्कियत को, उसकी प्रॉपर्टी को बगैर उसकी इजाजत इस्तेमाल करते हैं, और वो अपनी प्रॉपर्टी का तन तनहा अकेला मालिक होने के बाद के वो उस पर कुव्वत और कुदरत ऐसी रखता है, उसका गलबा उसकी सल्तनत ऐसी है कि अगर वो चाहे तो आप अपनी जगह से एक इंच हिल नहीं सकते, लेकिन आप बड़े तमतराक के साथ जो है उसकी अशिया जो उसकी खल्क हैं उसकी मखलूक हैं आप उनका इस्तेमाल कर रहे होते हैं और वो करने देता है, बल्कि आपको बाहम पहुंचाता है, आपको देता है, खुद देता है, आपके करीब पहुंचा देता है, आपके इस्तेमाल के लायक बना देता है और आपको तौफीक दे देता है कि आप इस्तेमाल कर लें। क्यों? मेहरबानी है उसकी, उसकी इस मिल्कियत में से अगर सारी कायनात मिलकर एक मरतबा अपनी ताकत भर तमाम की तमाम चीजें उठा ले तो उसकी मिल्कियत पे कितना फर्क आ सकता है। जरा गुमान करें, सही मुस्लिम के अंदर हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मूसा और खजर अलैहिस्सलाम जब कश्ती का सफर कर रहे थे तो एक चिड़िया आकर कश्ती के किनारे पर बैठी, उसने दरिया में अपनी चोंच डाली, भर ली, पिया और उड़ गई। खज़र अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को मुखातिब करके फरमाया, आपने इस चिड़िया के फेल को देखा? उसने कहा हजरत देखा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा हजरत देखा। कहा कि ये मिसाल है अल्लाह के खजानों और मखलूक के इस्तेमाल की, कि अगर सारी मखलूकात मिलकर एक वक्त में अपनी कुदरत और ताकत इस्तेमाल करते हुए तमाम की तमाम चीजें उठाने की कोशिश करें अल्लाह की मिल्कियत में से, अल्लाह के खजानों में से, तो वो सिर्फ इतना ले पाएगी कि जितना इस चिड़िया ने इस दरिया में से पानी में अपनी चोंच भरी है, बस इतनी कमी अल्लाह के खजाने में आएगी। और फिर वो मालिकुल मुल्क कहेगा कुल, और बढ़ जाए, वो और बढ़ जाए, वो पहले से ज्यादा हो जाएगा, बजाय कमी होने के पहले से ज्यादा हो जाएगा। ये अल्लाह के खजाने हैं, ये अल्लाह की मिल्कियत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको ये देता है, आप बगैर उसकी इजाजत इस्तेमाल करते हैं। बाद मरतबा ऐसा होता है कि कुछ अल्लाह की मिल्कियत में ऐसी चीजें हैं जिन्हें आप नहीं मांगते अल्लाह से, अल्लाह आपको देता, आप मानते भी नहीं, अल्लाह आपको दे देता। एक समझने की बात है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की मिल्कियत, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको अपनी यानी कि नेमतों में से जब वो दे रहा होता है तो उसकी मिसाल समझें, उसका देना किस किस्म का है। आप कभी चींटी को देखें, अल्लाह की बहुत बड़ी निशानी है ये चींटी जो है, ये सुन नहीं सकती है, इसको सुनाई नहीं देता। आपने देखा होगा कि इसके सर के ऊपरी हिस्से से दो बार नुमा चीजें निकली हुई होती हैं। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको रडार दे रखा है, ये रडार सिग्नल कैच करता है। चींटी के इर्द गिर्द में जो कुछ फिजा के अंदर होता है वो सिग्नल्स की सूरत में चींटी के पास आ रहा होता है, चींटी उसे कैच कर रही होती है, रीड कर रही होती है, और फिर उस हिसाब से वो सफर करती है अपनी जरूरियात को पूरा करने के लिए। अच्छा, मिसाल के तौर पर जब गर्मी और सर्दी का दरमियानी मौसम होता है
बारिशें करीब करीब होती हैं तो आप देखेंगे कि हजारों की तादाद में चींटियां आपको अपने घरों में और इर्द गिर्द नजर आएंगी घूमती हुई। कुछ गजाई चीजें अपने साथ ले जाती हुई आप उन्हें देखेंगे। अच्छा, अब कभी गौर करें इस बात के ऊपर कि आपके अपने घर में जो चींटियां हैं उसकी तादाद कितनी है। मेरी बात पर तवज्जो कीजिएगा जो मैं बता रहा हूं, कभी गौर करें इस बात पे, बैठकर किसी दिन गिनती गिने हमारे घर में इतनी चींटियां हैं, कोई गिनती गिन सकता है भाई? कोई गिनती गिन सकता है? नहीं गिन सकता। देखो मैं आपको बताऊं, बड़ी गौरतलब बात है, हमारे यहां यानी कि मईशत को लेकर हमारे वजीर मुआश या वजीर खजाना जो है वो तकरीर कर रहे होते हैं, वो कहते हैं कि पाकिस्तान में अनऑफिशियल जो आबादी है वो 20 करोड़ अफराद की है। 20 करोड़ अफराद के लिए हमारे पास इतने इतने मुल्क के वसायल हैं कि जिनको हम इतने इतने अरसे तक अगर कुछ भी ना करें तो इतने इतने अरसे तक हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद हम कल्लाश हो जाएंगे, हमारे पास कुछ नहीं होगा। तो उन वसायल को मजीद बढ़ाने के लिए हमें ये काम करने चाहिए और मजीद जो चीज़ें हमारे मुल्क की जरूरत है लेकिन मुल्क के अंदर मुल्क के वसायल के अंदर नहीं आती तो हमें उनको बाहर से दरामद करना पड़ेगा, उसके लिए हमें इतना इतना रेवेन्यू जनरेट करना पड़ेगा, इतना इतना हमें पैसा चाहिए। लेकिन उसके बाद क्या होता है, उसके बाद हम हर हुकूमत के अंदर देखते हैं आवाम गरीब बिसरी होती है, आवाम महंगाई का शिकार होती है, हम पर तरह तरह की महंगाइयां जो है डाली जा रही होती है। इसका मतलब कि हमने जो आदाद और शुमार लगाए थे कि इतना इतना अगर हम काम करेंगे तो हमारे लोगों के लिए ये सहूलियात और ये हमारा जो है मुल्क की खजाना भर जाएगा, लेकिन हर दफा हमारे इंसानी आदाद और शुमार फेल हो जाते हैं और हम दोबारा से हाथ पर हाथ लग रहे होते हैं। ये मैं वो बात बता रहा हूँ जो हौसले चल वाली है। हो सकता है आपने से किसी भाई के दिमाग में आ रही हो कि आपने बीच में हुक्मरानों की करप्शन का जिक्र तो किया नहीं, तो मैं वो बात नहीं कर रहा, ये हम हौसले चल वाली बात कर रहे हैं। ये एक इंसानों का लगाया हुआ आदाद शुमार थे। अब हमने देखा एक चींटी को, एक घर के अंदर मौजूद चींटी की गिनती है, आपने इंसानों के अपने हिसाब से गिनती करी, अपने मुल्क के इंसानों की भी 20 करोड़ अफराद हमारे पास है, लेकिन चींटियां कितनी है एक घर के अंदर, गिनती करी नहीं की। ठीक है, मिसाल ले लेते हैं छोटी सी, आपके घर के अंदर चींटियां होंगी 20 करोड़, एक मिसाल ले लेते हैं, उन 20 करोड़ चींटियों को पर आपको रहम आता है, मासूम जाने इन्हें भी भूख लगती होगी, जब बारिश होगी सर्दी तेज होगी ये सफर नहीं कर सकती होंगी, उस वक्त में इनके बिलों में इनके घरों में इनको खुराक की जरूरत होगी, चलो मैं इनकी खुराक इन तक पहुंचा देता हूँ, पहुंचा देंगे, पहुंचा सकते हैं? है दुनिया में ऐसा कोई आज तक साइंसी तरीका निकला है? सबसे पहले तो ये कि आप गिनती गिन लें कि कितनी चींटियां हैं, फिर आप ये गिनती गिन लें कि उनको कितनी खुराक 6 महीने के लिए चाहिए कि वो अपने बिलों में 6 महीने तक रहें, उस खुराक को इस्तेमाल करते रहें, उन्हें किसी किस्म की कोई परेशानी ना हो, क्या आप इसका हिसाब लगा सकते हैं? और मेरे भाई, अल्लाह आपको आपके अपने घर के अंदर अपनी निशानी दिखाता है अगर आप देखने वाले भाई हैं। चींटियों के लिए मंसूबा आ गया कि इस दफा तुम्हारी इतनी इतनी तादाद है, चींटियों के लिए खुद ही हिसाब तैयार हो जाए, उनको सिग्नल्स कैच हो रहे हैं, उनको सिग्नल्स कैच हो रहे हैं, तुम्हारी इस दफा इतनी इतनी तादाद है, इतना इतना सख्त मौसम आएगा, इतने इतने दिन के लिए आएगा, तो तुम्हें इतनी इतनी खुराक जमा करनी है, तो जो खुराक तुम्हें जमा करनी है चीनी फला जगह पड़ी है, आटा फला जगह है, फला जगह ये खुराक है, फला जगह गोश्त है, फला जगह ये है। हम देख रहे होते हैं चींटियां जो है वो इधर उधर जाकर और वो चीजें इकट्ठी करके ला रही होती है, आप नहीं बताते, कौन बताता है उन्हें? अल्लाह बताता है, जाओ खा लो, तुम्हारे लिए ये चीजें आया हमने पहुंचा दी, वो जमा करते हैं और जमा करके अपना स्टोर कर लेते हैं, स्टोर करने के बाद वो जितना सख्त जो मौसम गुजर रहा होता है उसमें वो अपनी खुराक पूरी कर लेते हैं। इस सब के लिए वो अपनी तवज्जो कहां रखते हैं? चींटियां अपनी तवज्जो कहां रखती होंगी? हम शबाज कलंदर के मदार पे जाकर दुआ करेंगे तो हमारी मुराद भर आएगी, हमारे रिस्क में बरकत हो जाएगी। सारी चींटियां जा रही हैं वैन में चढ़ के कलंदर के मजार, ऐसा ऐसा होता है नहीं, क्या होता है? सब अपनी तवज्जो उसकी तरफ करते हैं कि जो अशिया का खालिक साथी मालिक है, अल्लाह रब्बुल इज्जत, सब ने अल्लाह रब्बुल इज्जत को
पुकारा होता है, सबको अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें दे रहा होता है। एक चींटी को अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी खुराक पहुंचा रहा है, आप समझे आप अशरफुल मखलूक है, आपको अपनी खुराक, आपको अपनी खुराक के लिए, आपको अपने जो है वो यानी के हाजतों को पूरा करने के लिए आप मुझे बताइए आपको क्यों गैर अल्लाह के सामने झुकना पड़ेगा। चींटी तो नहीं झुक रही, उसे जरूरत हो सकती थी, वो तो असफल मखलूक है, आप तो अशरफुल मखलूक है। लेकिन हुआ क्या, लअक्ूदन्ना इला सिरातकल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह तेरे सीधे रास्ते पर मैं बैठूंगा। इबलीस ने कहा तेरे सीधे रास्ते पर मैं बैठूंगा, तेरे बंदों को बहकाऊंगा दाएं से बाएं से सामने से पीछे से ऊपर से, चंद ही लोगों के सिवा, तू अपने बंदों में से चंद ही लोगों के सिवा किसी को भी शुक्रगुजार नहीं पाएगा। आप समझे, ये छोटी सी मिसाल मैंने आपके सामने अल्लाह की मिल्कियत की, उसकी प्रॉपर्टी की एक हल्की सी मिसाल मैंने आप लोगों के सामने रखी है। आप कभी अकेले में बैठे छोटी में छोटी बात ये देखें, आप तक अपने आप तक आपने अब तक अल्लाह की नेमतों में से क्या क्या खा लिया है, आपके पास कोई हिसाब है? यहां बैठे जितने भाई हैं किसी के पास कोई हिसाब है कि हमने अल्लाह की इतना इतना पानी पी लिया, हमने इतना इतना अब तक की जिंदगी में इतना इतना फल खा लिया, इतना इतना गेहूं खा लिया, इतना इतना चावल खा लिया, इतना इतना जौ खा लिया, इतनी इतनी फला नेमत खा लिया, कोई हिसाब है हमारे पास? यकीन करें अगर आप जेल में हो आपको एक हिसाब से खाना मिलेगा, आपका हिसाब हुआ होगा। आप माजरीन के जो कैंप होते हैं, माजरीन के जो कैंप होते हैं, आप पाओगे आप एक हिसाब से आपको खाना मिल रहा होगा, एक हिसाब हो रहा होता है सबका, इतने इतने अफराद के लिए इतने इतना खाना, इतने इतने बच्चों में मिलेगा बस। और मेरे भाई कभी हम बैठ कर सोचे, कभी हिसाब लगाए हमने अल्लाह की नेमत क्या क्या डाली, हर एक सांस जो हम ले रहे हैं, हर एक सांस, हर एक अगली सांस हमारे अंदर जिंदगी को साबित करती है। एक दफा ये सांस का सिलसिला रुक जाए उसी वक्त हमारी मौत बाकी हो जाएगी। हर अगली सांस हम अल्लाह से नहीं मांग सकते, बगैर मांगे अल्लाह हमें देता है। लहू माफी समावाती माफी, जमीन और आसमान में जो कुछ है वो सब का सब किसका है? अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी मिल्कियत, अपनी मिल्कियत में से कोई चीज उसने किसी को भी नहीं दी। आगे हम बढ़े, मंजल लदी यशो इंदहु इल्ला बेस्ने, मंजल लदी यशो इंदहु इल्ला बेस्ने, समझेगा जरा बात को। आप 20वें पारे की पहली आयत पढ़े, मक्के के कुफार, मक्के के मुशरिकीन, हम बचपन से यह सुनते हैं भाई बुत परस्त है। अच्छा बुत परस्त है, क्या बुत परस्त है? बुत परस्ती करते हैं, क्या बुत परस्ती करते होंगे? मिसाल के तौर पर एक आदमी रात को सोया, सुबह उठा, एक बुत बनाया, लाकर उसने एक खल्ले पे चबूतरे पे रख दिया और सारी पब्लिक इकट्ठी हुई, उसकी पूजा पाठ करनी शुरू हो गई, उसका आगे क्या रुकू सजदा पेश करना, नदरों न्यास पेश करना शुरू हो गई। ऐसा वो होगा, अकल तस्लीम करती है इस बात को? एक आदमी सुबह आकर आपके मोहल्ले में कहीं पर लाकर एक तस्वीर रख दे और कहे कि सब लोग इसके आगे रुकू सजदा करो, ये कैसे मुमकिन है कि एकदम ऐसा सब कुछ हो जाएगा? ऐसा तो नहीं। मक्के के जो मुशरिकीन थे वो अल्लाह को मानते थे बिल्कुल ऐसे जैसे आप मानते हैं, अम्मन खलक समावाति वल अर्ज से यकूलून लिल्लाह, आप कहते हैं आसमान और जमीन का खालिक कौन है? जवाब दे अल्लाह रब्बुल इज्जत। अल्लाह कह रहा है अम्मन खलक समावाति वल अर्ज, इनसे पूछे जमीन और आसमान का खालिक कौन है, कुफार से पूछे जमीन और आसमान का खालिक कौन है, से यकूलून लिल्लाह ये कहेंगे अल्लाह, आप कह रहे हैं अल्लाह, वो कह रहे हैं, तो समझ में आ रही है बात? यानी जमीन और आसमान से रिस्क कौन देता है? आप देखें कुरान में उनके लिए आता है, आप इन सब पूछे जमीन और आसमान से रिस्क कौन देने लगे अल्लाह? अब जहन में खलफशार नहीं होता कि जिस तरह मैं अल्लाह को मान रहा हूं अल्लाह को वो भी मान रहा है, फिर क्या ऐसी बात है? उन्होंने मुशरिकीन उन्होंने कुफार कुरान में कह दिया गया,
हम मुसलमान हैं। तो जरा गौर कीजिएगा इस बात पर, अल्लाह की बारगाह में, अल्लाह की बारगाह में सिफारिश पेश करनी चाहिए। हाया नाम जवाब तो दो, अल्लाह की बारगाह में सिफारिश पेश करनी चाहिए। तो अभी नहीं, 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 हाँ या ना, कोई भी कुछ तो बोलो। नहीं, नहीं, सुनना जरा बात। और अब आप देखें सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 3, सूरह यूनुस की आयत नंबर 11 या 13, देखें दोनों आयत उठा के। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, अला लिल्लाहि दीनुल खालिस वल्लज़ीना तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया। खबरदार, खालिस अल्लाह के लिए दीन है। वल्लज़ीना तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया, इसको जरा तवज्जो से बात। अल्लाह दूसरी जगह कुरान में कहता है, अल्लाहु वलीयुल लदीना आमनू युखरिजुहुम मिनल ज़ुलुमाति इलन नूर। ईमान वालों का वली अल्लाह है। अल्लाहु वलीयुल लदीना आमनू, ईमान वालों का वली कौन है? अल्लाह। ईमान वालों का वली कौन है? अल्लाह। ये अकीदा है आपका, फिट कर लो दिमाग में। सिर्फ माबूद नहीं आपका, वली भी आपका कौन है? अल्लाहु वलीयुल लदीना आमनू युखरिजुहुम मिनल ज़ुलुमाति इलन नूर, अंधेरों में से निकाल कर इन्हें रोशनियों में ले जाता है। वल्लज़ीना तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया, और वो जिन्होंने अल्लाह के सिवा दूसरे वली बना लिए। अबे हैं यार, जवाब तो दे दो। वल्लज़ीना तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया, वो जिन्होंने अल्लाह के सिवा दूसरे औलिया बना लिए। मा नअबुदुहुम, उनसे कह रहे हैं, अरे भाई तुम कबर पे रुकू कर रहे हो, सजदा कर रहे हो यार, कबर के गिर तवाफ कर रहे हो, कबर को चूम रहे हो, कबर तुम चप्पल उतार के जा रहे हो, कबर को तुम काबतुल्लाह की तरह गुस्ल दे रहे हो, काबतुल्लाह पे जिस तरह गिलाफ डाला जाता है उस तरह तुम कबर पे चादर चढ़ा रहे हो, जिस तरह यानी कि हाजी हज के आखिरी दिनों में कुर्बानी करते हैं, ऐसे तुम उर्स में आखिर में लंगर करते हो। अल्लाह के बंदो, जो कुछ अल्लाह के लिए करना चाहिए वो तुम साहिब मदार के लिए करो, जिसको अल्लाह का वली कह रहे हो तुम उसके लिए करो। ये तुम घर अल्लाह की इबादत कर रहे हो एक तरह से, मा नअबुदुहुम, वो कह रहे हैं इबादत ही नहीं करते, बोलते नहीं बोलते। हम तो एक दफा इसलिए जाते हैं अल्लाह के पास, हमारे सिफारिशी और अल्लाह के करीब करवाते हैं। बताइए, मैं नअबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा। मक्के के मुशरिकीन से कहा जाता था, तुम अल्लाह को मानते हो? हाँ। अल्लाह ही रोजी का राज़िक है? हाँ। अल्लाह ही शिफा देने वाला? हाँ। पढ़ो से मुस्लिम किताब ला, अल्लाह ही शिफा देने वाला। तो इनके पास किस लिए जा रहे हो? तुम इनकी इबादत कर रहे हो? मा नअबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, उनकी इबादत नहीं करते हम, तो इनके पास सिर्फ इसलिए जाते हैं अल्लाह का कुर्ब दिलवाते हैं, ये अल्लाह के पास हमारे वसीले हैं, ये अल्लाह के पास हमारे सिफारशी हैं। ये मक्के के मुशरिकीन का अकीदा था, आपने कहा यह हमारा अकीदा नहीं, ये फर्क है, ये फर्क है। वो ये कहते थे डायरेक्ट अल्लाह हमारी नहीं सुनता, हमें सिफारशी की सुनत है। पढ़ो आप सूरह यूनुस, وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شِفَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ। ये अल्लाह को छोड़कर ऐसों को पुकारते हैं जो ना इनको फायदा पहुंचा सकते हैं ना नुकसान। फिर कहते ये हैं कि ये अल्लाह के पास हमारे सिफारिशी हैं। क्या कीता है भाई मक्के के मुशरिकीन का, कि ये अल्लाह के पास हमारे हाउला शिफाउना इंद अल्लाह। अब सुनो जरा बात को, सुनो जरा बात को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, यकीदा किसका उतारा हुआ है? यकीदा किसका उतारा हुआ है? जवाब दिया करो, जवाब सुन कर रहा करो, इससे दिमागी तौर पर आदमी हाजिर रहता है। कोई बैठकर तुम्हें बेवकूफ बनाकर भी चला जाए तो तुम्हें पता नहीं लगेगा, क्योंकि तुम यहां से हाजिर नहीं हो, यहां से हाजिर होने की जरूरत होती है। ये थोड़ी आदमी ये नहीं होता मसले का, ना सुभान अल्लाह माशाल्लाह मसले का होता है, मसले का सीधी बता रहा हूं, सीधा मैं यहां से हाजिर आ रहा। सुनो जरा बात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, अकीदा किसका होता है? अल्लाह का। पहले अल्लाह के इल्म में क्या आखिरी नबी है, कयामत आएगी ये अकीदा किसका होता है? अल्लाह का। कबर क्या है बाद, ये अकीदा किसका होता है? अल्लाह का।
जिन्नात फरिश्ते जन्नत जहन्नम मीज़ान कायम होना ये सब अकायद किसके उतारे हुए भाई जितने अकीदे अल्लाह के उतारे हुए हैं अल्लाह के इल्म में पहले है ना अल्लाह के पास कोई सिफारिश होगा पहले अल्लाह के इल्म होगा जवाब ही नहीं दे बिल्कुल भाई अल्लाह के पास कोई सिफारिश होगा पहले किसके इल्म होगा अल्लाह के इल्म होगा ना अब देखो अल्लाह क्या कह रहा है अतुनबिउनल्लाह बिमा ला यालमु फिस्समावाति वला फिल अर्ज तुम अल्लाह को एक ऐसी बात बता रहे हो जो अल्लाह नहीं जानता जमीन और आसमान में कहीं सिफारिश है अल्लाह को पता नहीं है ये सिफारिश भाई भाई अकीदा होता तो पहले अकीदा अल्लाह के इल्म होता ना फना मेरे यहां सिफारिश है अल्लाह उतारता ना अकीदे को तुम में बनाते तुम अल्लाह को खबर दे रहे हो कैसी बात की जो अल्लाह जमीन और आसमान में नहीं जानता कहीं कौन है सिफारिश रूस वाले कह रहे हैं हमारे बाबा जी इंडिया वाले कह रहे हैं अजमेर वाले सिंध वाले कह रहे हैं शहबाज कलंदर पंजाब वाले कह रहे हैं दातागंज वंश जो जहां रह रहा है ना उस रत्ना वाला बड़ा बना रखा है ये अल्लाह कह रहे हैं मुझे पता नहीं तुम्हें पहले पता लग गया कुछ समझ रहे हैं बात क्या नहीं किसकी मजालत बिना मेरे हुक्म किसी की सिफारिश कर चलो सिफारिश करते हैं अल्लाह आदिल है या सालिम अल्लाह जुल्म पर कुदरत रखता है मगर जुल्म क्यों करेगा किसके लिए करेगा मेरी बात समझ अल्लाह जुल्म पर कुदरत रखता है लेकिन तू करेगा किसके लिए करेगा इसे जरूरत ही नहीं अल्लाह आदिल है बराबरी करने वाला है सुनो जरा बात वो गुनाहगारों को अता करता है या नहीं अगर कोई कह दे नहीं कि वो गुनाहगारों को अता नहीं करता तो वो अल्लाह के अदल का इनकार कर रहा है क्योंकि अल्लाह ने पारे में पारे की पहली आयत के अंदर फरमाया जमीन पर कोई हरकत करने वाली चीज ऐसी नहीं है जिसका रिस्क हमारे जिम्मे ना हर चीज जिसमें जान है उसका रिस्क किसके जिम्मे अल्लाह रब्बुल इज्जत के जिम्मे है मैंने कहा अल्लाह गुनाहगारों को नहीं देगा तो मैंने यह कहा है कि अल्लाह आदिल नहीं क्योंकि रोजी देने का ताल्लुक मुसलमान होने ना होने से नहीं है रोजी देने का ताल्लुक मुसलमान होने या ना होने से होता तो सुन तिर्मिज़ी के अंदर हदीस है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इस दुनिया की मिसाल अल्लाह के हाँ एक मच्छर के पर की जितनी भी होगी ना तो अल्लाह अपने छुटलाने वालों को एक बूंद पानी पीने की नहीं देता लेकिन ऐसा नहीं सुनो ये अल्लाह का आदिल होना है अल्लाह सबको रोजी देता है उसको माने या ना माने अल्लाह सबको शिफा देता है तो उसको माने आ रहा हूं मौलवी साहब कहते हैं भाई हम गुनाहगार हैं अल्लाह हमारी नहीं सुनता इसीलिए हमें वास्ते वसीले सिफारिश की जरूरत होती है हमने कहा मौलवी साहब चरस बेचते हो क्या बंदे कत्ल करवा दिए तुमने इगवा बनाता अमान वाले चक्कर है तुम्हारे कौन से तुम ऐसे बड़े गुनाह कर रहे हो तुम कर रहे हो खुदा ना खास्ता क्या तुम्हारे जैसा कह रहा है कि गुनाहगारों के अल्लाह नहीं सुनता मेरे जैसा बोले तो समझ में आता था मौलवी साहब तुम क्या कर रहे समझे है बात है मौलवी साहब से मेरी मुराद एक मखसूस तबका है बोलना है क्या मेरी अब मेरी बात समझ अच्छा जी सबसे बड़ा गुनाहगार कौन है मौलवी साहब को छोड़ के सबसे बड़ा गुनाहगार इब्लीस सबसे बड़ा भी कोई सबसे बड़ा गुनाहगार तो इब्लीस है क्योंकि यही नहीं कि वो गुनाहगार है वो गुनाहों का मुअज्जज है गुनाह इजाद करता है सही मुस्लिम के अंदर हदीस है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने किसी नेकी के काम की तरफ रहनुमाई की और अमल करने वाले ने उस पर अमल किया तो जितना यानी कि अमल करने वाले को अजर मिलेगा उतना ही रहनुमाई करने वाले को भी अजर मिलेगा और जिसने किसी गुनाह के काम की तरफ रहनुमाई की तो जितना अब इस गुनाह पे अमल करने वाले को अजाब मिलेगा उतना ही इस रहनुमाई करने वाले को भी अजाब मिलेगा तो इबलीस रहनुमाई करता है गुनाहों की तरफ यही नहीं कि खुद उसके किए हुए गुनाहों का उसको अजाब मिलेगा बल्कि जो वो रहनुमाई करता है और लोग गुनाह करते हैं
ये इबलीस के खाते में भी अजाब जा रहा है, तो सबसे बड़ा गुनाहगार कौन है? ऐसे मौलवी साहब से पूछे, मौलवी साहब इबलीस जो है वो उसको रोजी कौन देता है? ये भाईजान, भाईजान इबलीस को रोजी कौन देता है? बीच वाले भाई, इबलीस को रोजी कौन देता है? तवज्जो रहेगी ना बात, सुने जरा बात, इबलीस को रोजी अल्लाह देता है। इबलीस मखलूक है, बीमार पड़ता होगा, मखलूक है ना, जिन है ना, मखलूक है ना, बीमार होता होगा, तो बीमार होता होगा, उसको शिफा कौन देता है? मरेगा नहीं, फांसर नहीं इलाज होम यू बस अल्लाह, मुझे कयामत के दिन तक जिंदा रखा, अल्लाह ने उसको कयामत तक की जिंदगी दे दी, मरेगा नहीं लेकिन बीमार तो होगा। वो किसी दिन मौलवी साहब ने पढ़ के फूक फूक दिया तो उसको छाले वाले भी पड़ जाएंगे, तो उसके लिए भी वो सही होगा। ठीक है, सुनना जरा बात, सोरोजी कौन देता है? उसको शिफा कौन देता है? अल्लाह देता है। और जब पहला दिन हुआ था ना, पहला दिन जब उसे कहा गया था मा मना कांतुदा इज अमरत होगा, तुझे हुक्म दिया गया सजदे के लिए, तू आदम को सजदा कर, तूने सजदा क्यों नहीं किया? तो उसने वो पहले दिन जो झुटलाया था ना, अना खैर मिन खलक तनी मिन नार मिन खलक तहू मिन तीन, वो जो पहले दिन उसने झुटलाया था, उसको पहले दिन सारी की सारी उसकी नेकियां खानत हो गई, सारी बरात उससे छीन ली गई। और उसके बाद वो कहता है जब उसे अंदाजा हो गया कि मैं मेरी सारी नेकियां आकारत हो गई, बर्बाद हो गई, मेरी सारी मराहत छीन ली गई, खत्म, अब मेरे पल्ले कुछ भी नहीं बचा, लेकिन उसके पल्ले एक ऐसी चीज थी, अल्लाह की कसम अगर हम समझ जाए ना तो ये बहुत कुछ है। और वो ये अभी तक वो इस बात को फरामोश नहीं कर पाया, उसने तकब्बुर करते हुए, घमंड करते हुए ये तक, यानी वो भूल चुका था कि फजीलतें अल्लाह के हाथ में, जिसको चाहे इज्जत दे, जिसको चाहे जलील करे, जिसे चाहे मर्तबा बुलंद दे, जिसको चाहे कम दे, हम बात नहीं कर सकते उसके आगे। वो ये तक फरामोश करके वो ये कह गया था कि मैं इसको कैसे सजदा कर लूं, मैं इससे बेहतर हूं, लेकिन नहीं भूला तो क्या नहीं भूला, या रब्बी फअंजिरनी इला यौमे युबअसूं, नहीं भूला तो अपने रब को पुकारना नहीं भूला, ए मेरे रब फबिमा अग्वैतनी, तू कह मैं तो गुमराह हो चुका हूं, फरामोश करवा दी, तो ये बात के वो बंदा किसका है? बंदा अल्लाह का, मालिक अल्लाह है, माबूद अल्लाह है, इला अल्लाह है, ये नहीं भूला, जैसे कि मखलूक ये नहीं भूलती। पढ़ो आप सूरह बनी इस्राइल, तो अल्लाह की कोई मखलूक ये नहीं भूलती, वाहिद इंसान है जो ये भूल जाता है। अल्लाह ने सूरह बनी इस्राइल के अंदर फरमाया जमीन और आसमान की हर चीज अल्लाह की तस्बीह बयान करती है, मगर तुम उसका शुक्र करो, कोई मखलूक नहीं भूलती। अल्लाह मालिक है, अल्लाह खालिक, अल्लाह नाज़िक, अल्लाह को पुकारा, अल्लाह ने उसको अता किया, अल्लाह को पुकारा, ओ भाई मेरे अल्लाह को पुकारा, अल्लाह ने उसको आता क्या, ये अल्लाह ने कहा नहीं जा सिफारिश निकला चल, इबलीस को अल्लाह ने आता कर दिया। तो पूछो मौलवी साहब तुम इबलीस से गए गुजरे होगा, तुम्हारी सिफारिश की जरूरत पड़ी? ओ भाई नहीं समझे बात को, ये सिफारिश का किरदार घटिया तरीन अकीदा है, घटिया तरीन मंजल नदी यशो अल्लाह भेज दे, सिर्फ की जड़ अकीदा, जहां ये बीज डल जाए ना, ये सिफारिश का बीज डल जाए, वहां से पौधा तौहीद का निकल ही नहीं सकता, वहां से शिर्क निकलेगा। सूरत लबाद मंदल लदी यशको हम तो बिल्ला बेज है, किसकी मतलब बिना मेरे हुक्म किसी की सिफारिश कर। अब देखना जरा, आपके साथ मखलूकात जो भी तकलीफ हुई, मखलूकात जो भी तकलीफ हुई, जाले का तकदीर लजीज ललीम, उनके साथ सब पे गलबा रखने वाले, इल्म रखने वाले ने एक तकदीर भेजी है, नहीं बताइए भाईजान, बताइए मेरा, बताओगे तो आगे बोलूंगा। अल्लाह ने सबके साथ तकदीर भेजी है या नहीं? भेजी है। ये
पहली क्लास से पढ़ते आ रहे हैं तकदीर का अकीदा, छोड़ो मदरसे गए हो ना गए हो, स्कूल से पढ़ते आ रहे हैं, तीन ही तो अकीदे हमारे बुनियादी है, तौहीद रिसालत और तकदीर बुनियादी अकीदा। अच्छा जी भाई क्या है तकदीर? भाई तकदीर ये है कि हर खैर शर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से है, हर खैर शर, हर फायदा नुकसान, हर भलाई या बुराई, हर बीमारी और शिफा किसी तरफ से अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से। भाई ये अकीदा है सबका, भाई जिनका नहीं है वो हाथ खड़े कर ले, सबका है ठीक है। अगर आप समझ में जरा बात तो भाई फिर इसमें क्या होता है मजीद, इसमें ये होता है सूरह यूनुस में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि अगर अल्लाह तुम्हें कोई भलाई पहुंचाए तो उस भलाई को तुमसे वो रोकने वाला नहीं, और अगर अल्लाह तुम्हें कोई नुकसान देकर आजमाना चाहे तो उस नुकसान को तुमसे कोई हटाने वाला नहीं है। ये है तकदीर, पढ़ो आप सूरह यूनुस का आखिरी रुकू। अच्छा भाई आप इस बात को मानते हैं? जवाब नहीं दोगे मैं आगे नहीं बोलूंगा, ठीक है। इसको भी मानते हैं अगर अल्लाह भलाई देगा तो वो रोकने वाला नहीं, और अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत नुकसान दे तो उस नुकसान का कोई हटाने वाला नहीं। अच्छा जी अब जरा समझ रहा बात को, औलाद नहीं हो रही, औलाद औलाद नहीं हो रही, मेरे औलाद नहीं हो रही, औलाद नहीं हो रही, ठीक है फिर क्या करें? मजार पे जाना पड़ेगा। खैर जब भाई मजार पे जाइयो, दरख्त पे डोरी बांध दियो, ताजी के नीचे से गुजर जाइयो, घोड़े को चूम चाट लियो, सब कर लेना, लेकिन जरा एक मिनट रोक के ये बता, वो जो तूने अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि तेरा तकदीर के ऊपर ईमान है, खैर और शर पे तेरा ईमान है कि भलाई भी अल्लाह की तरफ से होगी, बुराई भी अल्लाह की तरफ से होगी, वो अच्छाइयां देख के भी आजमाएगा, वो नुकसान देकर भी आजमाएगा, अब जो तेरे यहां औलाद नहीं हो रही ये तेरी तकदीर का हिस्सा है, तेरी तकदीर से अलग हटकर कोई चीज है तो तू कह जा तेरा तो इसमें ईमान है ना, चुप बेटर यही है ना कि अगर तू इससे तजावुज करता है, तू कहे कि नहीं जी मैं इससे आगे जाऊंगा और गाड़ी के पीछे लिखवाऊंगा जो मुकद्दर में ना हो वो हुसैन से मांग, तो भाई तेरा बेड़ा पार है, तू निकल जा, तेरा तो बेड़ा पार हो गया, तू तो बगैर हिसाब किताब जाएगा, लेकिन जाएगा कहां वो नहीं बताऊंगा, तू तो बगैर हिसाब किताब जाएगा, तेरा तो बेड़ा पार, जो मुकद्दर में ना हो वो हुसैन से मांगो, ये साबित करता है कि इसका तकदीर पे अकीदा नहीं, और बाकी उनका नहीं है, वो वाले हजरात का नहीं, वो तो ये भी अकीदा रखते हैं कि अल्लाह जबर करता है, जैसे तुम अकीदा रखते हो कि अल्लाह अदल करता है, वो तुम्हारी सिद्ध में अकीदा रखते हैं कि अल्लाह जबर करता है, तफसील का भी मौका नहीं, लेकिन मेरी बात सुन जाते, आपका यह अकीदा नहीं है, आपका अकीदा है कि खैर शर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से, औलाद नहीं हो रही, अल्लाह का हुक्म नहीं है, नहीं हो रही, अस्बाब कर लो, कोई बीमारी है इलाज कर लो, उसके लिए ज्यादा करना, सुन तर्मिज़ी के अंदर हदीस है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ कुरान वालों अल्लाह ने कोई बीमारी ऐसी नहीं उतारी जिसकी शिफा नाज़िल ना की हो, लिहाजा इलाज किया करो, इलाज किया करो, इलाज करो, लेकिन जो यानी आप अकीदा रखेंगे कि देने वाली जात किसकी होगी, अल्लाह की, मैं अल्लाह से मांगूंगा अल्लाह देगा, मैं अल्लाह से मांगूंगा अल्लाह देगा, और नहीं मांगूंगा तब भी देना होगा तो देगा, मांगना क्यों है? अच्छा मैं आपको एक बात बताऊंगा, यहां ये बात भी मैं आपको बता दूं, देखो ये फलयतवक्कलिल्लाहिल्मुतवक्कलून का अकीदा से है, भरोसा करने वाले अल्लाह पर भरोसा करते हैं, इस बात को सुन लो, अल्लाह की कसम कुरान में ये आयत नहीं होती ना, वकाल रब्बुकुम उतूनी अस्तजिब लकुम, तुम्हारे रब ने कहा है मुझसे दुआएं करो तुम्हारे लिए कबूल करूंगा, ये दुआ नहीं होती ना, अल्लाह की कसम हमारे असलाफ का जो अल्लाह पर तौहीद का अकीदा था, जो तवक्कल का अकीदा था, यकीन करो अल्लाह से दुआ भी नहीं मांगते, नहीं मांगते, इतना अल्लाह पे भरोसा करते हो कि नहीं मांगेंगे तब भी हमारा मालिक हमें देगा, ये तो अल्लाह ने फर्ज किया है हम पे दुआ करना, और सुन तर्मिज़ी किताब दावात के अंदर हदीस है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने कहा अल्लाह के रसूल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे तमाम तरह नेमत अता की है, मेरी समझ में नहीं आता मैं अल्लाह से क्या मांगू, अगर मैं अल्लाह से दुआ ना करूं तो कोई हर्ज तो नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह के बंदे अल्लाह से दुआ करना मत छोड़ना, जो अल्लाह से नहीं मांगता अल्लाह उससे नाराज हो जाता,
जो अल्लाह से नहीं मांगता, अल्लाह से दुआ नहीं करता, अल्लाह से नाराज रहता है, दुआ तो हर सूरत में करनी है। तुम्हें मुझे नेमत मिल गई, अपने मुसलमान भाइयों के लिए करनी है। तो जरा समझे इस बात को कि जब आपका तकदीर के ऊपर ईमान है, जब आपका भरोसा है कि खैर भी अल्लाह की तरफ से, शर भी अल्लाह की तरफ से, फायदा भी अल्लाह की तरफ से, नुकसान भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से है। अब आपको कारोबार में बरकत नहीं हो रही है, कारोबार में पहले सा कारोबार नहीं चल रहा है, तंगी हो रही है बहुत ज्यादा, ग्यारहवीं दे दो सबसे ज्यादा हो जाएगा। नहीं देखो समझना जरा बात भाई, जो तंगी तेरे कारोबार में थी वो इस आयत के तहत तहत थी ना, इन्नल्लाह यरज़ुकु मन यशाउ वयक़दिर, अल्लाह जिसको चाहता है फराह करके रोजी देता है, जिसको चाहता है एक अंदाजे से देता है, इस आयत के तहत थी ना। इस आयत के तहत थी, जब इस आयत के तहत थी तो अब अल्लाह ने अगर तेरी रोजी को मिसाल के तौर पर एक अंदाजे के मुताबिक कर दिया हो और तू ग्यारहवीं दे दे तो उससे क्या हुआ, तेरी तकदीर बदल जाएगी? मंदर लगी है शोन दौल्ला बेज में। चलो समझो जरा इस बात को, तुम्हारा होगा यकीदा, मेरा होगा यकीदा, पर क्या यह अकीदा अल्लाह के वलियों का होगा? और यार ये अब देखो मेरा साथ दे रहा है, तो ये जो अकीदा है मतलब देखो जो अल्लाह का वली है वो तो अल्लाह की मार्फत रखने वाला होगा। कोई अल्लाह का वली ऐसा दुनिया में नहीं गुजरा जो अल्लाह की कामिल मार्फत ना रखता। ये हमारे तुम्हारे जैसे अल्लाह के वली क्यों नहीं बन पाते, क्योंकि उसकी वजह यह है अल्लाह की मार्फत ही नहीं। हम तो अल्लाह की मार्फत समझते, अल्लाह हू अल्लाह हू अल्लाह, हम तो ये अल्लाह की मार्फत समझते हैं। अल्लाह की मार्फत थोड़ी है, तो जंगली बन। अल्लाह की मार्फत तो ये कि उसकी जात और सिफात का इल्म हो, बंदा उसके बारे में जानता हो, अपने मकदूर भर अल्लाह की तौहीद का उसको इल्म हो, उस पर भरोसा करता हो, उसके बताए हुए अमल करता हो, उसके रोके में से रुक जाता हो, ये अल्लाह की मार्फत, ये अल्लाह का वली हो। अब उसके लिए ऐसा नहीं है कि हवा में उड़ के दिखाया, पानी पे चल के दिखाया, आग निकल के दिखाया, किले सीधे किले उल्टे कर दो, उल्टों को सीधा कर दो, बेवजह उल्टा कर दो, वो बेगुनाह अवाम का क्या कसूर था? बादशाह ने मारा था ना तुम्हारे को, यूसुफ को उल्टा कर दो, अवाम को बाहर निकाल लेते, उन गरीबों ने क्या किया था? 22 साल से कश्ती डूबी रही, 22 साल बाद निकाली, ना 22 साल से पहले निकाल लेते, इतने दिनों बेचारे अंदर अजियत में रहे, पहले निकाल लेते, बेवजह बेचारों को अजियत में रह। करामत घड़ने वालों ने भी करामत का घड़ी कर दी, सोचा भी क्या घड़ा, तो उसमें कैसे कैसे सुकून आ सकते हैं? सुने तेरा बात, सुने तो बच्चों से। अब जरा हुआ क्या भाई, जो अल्लाह के वली है अल्लाह की मार्फत रखने वाले हैं, सही। अब मैं मिसाल के तौर पर गया, सुनो भाई तवज्जो से सुनना मेरी बात, मैं गया एक मदार के ऊपर, बाबा आपके मदार पर हाजिरी दी है, मेरे औलाद नहीं हो रही, अल्लाह से दुआ करें मेरा औलाद हो जाए, मैं आपको अल्लाह की बारगाह में सिफारिश बना के पेश करता हूँ, मेरा औलाद हो जाए। अभी अच्छा बाबा जी अल्लाह की तकदीर पर ईमान रखते हैं? नहीं रखते हैं। बाबा जी का जवाब क्या आएगा? नहीं, बाबा जी का जवाब क्या आना चाहिए उसूली तौर पर? बाबा जी का जवाब आएगा आपके घर जाए, मैं क्या कर लू? एक बात है, अगर अल्लाह ने तेरी तकदीर के अंदर औलाद रखी है तो जो होनी, और अगर नहीं नहीं रखी तो अच्छा फिर वो मत चले जाना उस बात की तरफ कि वो मूसा अलैहि सलाम से अल्लाह ने कहा जा इंसानी गोश्त का टुकड़ा लेकर आ, वहां मत चले जाना उस बात की तरफ, क्योंकि ये इतना एक तो होता है झूठ, तो वो तो काला झूठ, हमने सुना है मिसाल सफेद झूठ, ये सफेद झूठ है, काला झूठ। पता है आपको शिकायत के बारे में जो बताने की जरूरत है, लेकिन जरा समझता बात को। बाबा जी ने कहा भाई घर को लौट अपने, क्योंकि जिस तकदीर के अंदर रहकर तू मेरे पास आकर मुझसे दुआ कर रहा है कि मेरे यहां औलाद हो जाए, उसी तकदीर में तो मैं खुद था, मैं खुद किसी को औलाद था, जो उसके मांगे से उसको मिला, जो मेरी औलाद हुई तो मुझे मांगने से मिली, तो तुझे औलाद होगी तो तेरे नसीब को भी तुझे मांगने से मिलेगी, बगैर मांगे भी मिलेगी, होगी जब जब तेरी तकदीर हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पहली औलाद 93 साल की उम्र में हुई, कितनी उम्र में? 93 साल की उम्र। मेरा आपका बच्चा होगा अल्लाह के किसका काम का? एक बात, मेरा आपका बच्चा होगा अल्लाह के किस काम का? लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बच्चा होगा अल्लाह के बहुत काम का।
तिरानवे साल की उम्र में पहला बेटा पैदा हुआ और 10 बेटे यके बाद दीगरे फिर पैदा हुए, 10 बेटे जिनमें से 2 अल्लाह के नबी बने, इस्माइल और इसहाक। तो जो कर रहे हैं मंजर लदी यशवंत दो अल्लाह भी ऐसे नहीं, बाबा जी मैं नहीं जाऊंगा, बाबा जी आप दस में आए आपके मुरीद हूं, आपको अल्लाह से दो मंजर लदी यशवंत दो अल्लाह भी ऐसे। बाबा जी कह रहे हैं भाई अल्लाह कह रहा है इसी मजाल है बिना मेरे हुक्म किसी की सिफारिश करके मरवाएगा क्या मुझे? अल्लाह ने थोड़ी कहा है, अल्लाह ने कहा है तेरे लिए सिफारिश करनी है। भाई मेरी बात तो सुनिए, कीजिए का मामला ना, मैं हूं मैं, मेरे लिए अल्लाह ने कोई ऐसी सनत उतारी है कि मेरे काम सिफारिश हो जाएगी? मेरे लिए अल्लाह ने कोई सनत उतारी नहीं, लेकिन मेरे लिए अल्लाह ने ये सनत जरूर उतारी है, वही था साल कई बात अपनी फैमिली करीब उजीब दावत मेरे बंदे ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मेरे बंदे तुमसे मेरे मुतालिक सवाल करें आप इनसे कहें मैं इनके करीब हूं, जब कोई दुआ करने वाला मुझसे दुआ करता है मैं उसकी दुआ को कबूल करता हूं, जब कोई भी दुआ करने वाला मुझसे दुआ करता है मैं उसकी दुआ को, ये सनद तो है, ये सनद कहीं नहीं है कि दुआ कबूल नहीं हो रही फला फला सिफारिश अगर पकड़ लो या फला सिफारिश करते तो मैं सिफारिश से दे दूंगा, ऐसी कोई आयत या हदीस उतरी? आगे वाले पीछे वाले भाई पीछे वाले यहां है आगे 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 इधर है इधर है अच्छा यहां पर अरे सुनिएगा तमाम भाई मंदल नदी ये सोम दो अल्लाह बेस किसकी मजाल है बिना मेरे हुक्म किसी सिफारिश करें। अच्छा भाई आप देखो जरा सिफारिश करवाएंगे बाबा जी मेरा ओ भाई बोला तो हाँ तुम भाभी तुम कहते थे होती है यो भाई भाई अच्छा भाई हो गई अभी इसमें एक बात समझने की बस कुछ दिन गुजरे औलाद मर गए अल्लाह ने मेरे नसीब से औलाद छीन दी किसने दी छीनी किसने ये क्या हुआ दी किसने बाबा जी ने और छीनी किसने वाह क्या करें तो मैं बाबा जी की मिलकर छीन ली गई क्या नहीं अल्लाह की मिलकर थी तो अल्लाह की मिलकर थी तो बाबा जी ने कैसे दे दी क्या उल्टे अकीदे हैं आप समझे जरा था भाई किसकी मिलकर थी अल्लाह किसने ले ली दी किसने दी बाबा जी तो किसकी मिलकर थी जब नहीं थी अल्लाह की मिलकर जब मिली थी तो बाबा जी ने दी अच्छा छीन ली तो अल्लाह की मिलकर इसकी मजाल बिना मेरे हुक्म किसी की सिफारिश और इसमें देखो एक और नुकता और गलत आपको पता है हम बड़े हम बहुत मामूली हैसियत रखते हैं अल्लाह के इल्म में एक आदमी क्या बच्चा पैदा हुआ जिसकी आंखों की जगह पर गढ़े हैं क्या है गढ़े हैं आंखें नहीं गढ़े हैं नाक के नथने बंद है नाक के नथने एक खुला हुआ एक बंद है बंद है गोश चिपका हुआ है हाथों में उंगलियां नहीं है हाथों में हाथ तो है उंगलियां नहीं उंगलियां बनी नहीं पैरों में उंगलियां बनी नहीं उसका एक गुर्दा बना एक गुर्दा छोटा है उसके दिल में सुराख है एक नहीं दो दो तीन तीन सुराख उसके फेफड़े कमजोर रह गए उसके दिमाग में पानी भरा हुआ है ये बच्चा जब पैदा होगा ये कितने दिन जिंदा रह सकता है दो दिन तीन दिन पांच दिन ये मर जाएगा लेकिन ईमानदारी से एक बात बताओ जब ये बच्चा पैदा हुआ तो ये नहीं कहा जाएगा इस आदमी की औलाद हुई यार साथ तो देना मेरा एक तो एक सौ सन्नाटे में आ जाते हैं सारे बताए कहा जाएगा कि इसका औलाद हुई है सुनो जरा बात तो जब ये कहा जाएगा इसका औलाद हुई है तो ये भी तो कहा जाएगा ना कि अल्लाह ने इसी दुआ कबूल की है या बाबा जी दोनों ही सूरतों में कहा जाएगा ना कि बात तो पूरी हुई ना इसने कहा औलाद हो जाए भैया बताओ ईमानदारी से बात बताओ ये तो बात साबित नहीं है जिससे औलाद हुई ये है देखो अल्लाह की जात अल्लाह की अजमत को समझो मैं अल्लाह से मांगू या बाबा जी से मांगू अल्लाह से मांगू या गैर अल्लाह से मांगू अल्लाह की कसम मैं इतना ना शुक्र हूं मुझे अभी तक अल्लाह की
कुदरत का, उसकी बादशाह का, उसकी मिल्कियत का, बंदों पे मेहरबानी और शफकत का अभी तक मुझे अंदाजा नहीं हुआ। मैंने कहा अल्लाह मेरे यहाँ औलाद हो जाए तो अल्लाह जो मुझे औलाद देता है उसके बाल सही सालिम होते हैं, रंगत वाले होते हैं, दिमाग में पानी भरा हुआ नहीं होता, दिमाग छोटा नहीं होता, आंखों की जगह सुराख नहीं होते, आंखें पूरी होती है, कानों के दोनों नथने होते हैं खुले हुए होते हैं, मुंह उसका बिल्कुल सही होता है, जबान से बोल सकता होता है, आंखों से देख सकता होता है, दांत पूरे निकलते हैं उसके, हाथों में पूरी उंगलियां होती है, उंगलियों में नाखून निकलते हैं, पैरों में उंगलियां निकलती हैं, पैरों की उंगलियों के अंदर नाखून होते हैं, उसके गुर्दे पूरे होते हैं, उसके दिल में सुराख नहीं होते, उसकी पसलियां पूरी होती है, उसकी एक एक बात सही साले। अल्लाह के बंदों इतनी तफसील से तो कोई अल्लाह से मांग भी नहीं सकता जितनी तफसील से अल्लाह देता है। मंजल लगी ये शोन दो अल्लाह बेस, अब बताओ खुद उसको तफसीलात की जरूरत है नहीं, उसको जब तफसीलात की जरूरत नहीं है, उसको किसी बात की जरूरत नहीं है, वो तो किसी काम के लिए सिर्फ इतना कहते हैं फ़इन्नमा, हम जब किसी काम का इरादा करते हैं तो कहते हैं हो जा वो हो जाता है। अल्लाह के बंदो उसने पैदा करना है, तुमने तो उस पूरे का शुक्र भी अदा नहीं करना है। अरे मेरे बच्चे की उंगलियां, मेरे बच्चे की आंखें सही, टेस्ट करवा गुर्दे भी सही, दिल भी सही, मेरा बच्चा सही सालिम पैदा हो, कभी आज तक ऐसा हुआ? हमें तो सिर्फ इतना याद होता है कान में अगान देना है, अकीदा करना है, उसाना है, अपने आलों को भेज देना है, हमें इससे ज्यादा क्या जहन में होता है? अल्लाह का शुक्र अदा करने का कोई जहन में भी होता है हमारे? मैं आपको सच बता, अल्लाह को सिफारिश की जरूरत नहीं है। एक सीधा सा कायदा उसने बयान कर दिया है, या अय्युहन नास अंतुमुल फुकरा इलल्लाह वल्लाहु गनीयुल हमीद, ए लोगों तुम सब अल्लाह के दर के फकीर हो और अल्लाह सबसे बेपरवाह और सारे खूबियों वाला है। हम सब फकीर हैं, हम सब कौन है? फकीर हैं। बस एक आखिरी एक मंतरी नुकता बता के बात खत्म कर, दरवाजा बजा तो जो सुना, दरवाजा बजा, खोला गया, बाहर फकीर खड़ा, उसने कहा अल्लाह के नाम पे दे दे, हमने कहा अल्लाह के नाम पे तू दे, अल्लाह के नाम पे, अल्लाह के, हम कह रहे अल्लाह के नाम पे तू दे, फकीर कहेगा मेरा मजाक उड़ा रहा, फकीर कहेगा ना मेरा मजाक उड़ा रहा, और ये फकीर का मजाक उड़ाना नहीं हुआ। अच्छा ये तुम अपना जाति मजाक तो नहीं मनवा रहे थे, देखो कैसे अंतुमुल फुकरा इलल्लाह, तुम सब अल्लाह के दर के फकीर हो, मैं फकीर हूं, बाबा जी फकीर है, तो मैं किससे मांग रहा हूं? फकीर मांग रहा है फकीर से, है लतीफा, फकीर मांग रहा है फकीर से, फर्क सिर्फ इतना है ये फकीर ऊपर है, मैं फकीर नीचे हूं, बस ये फकीर थोड़ा दर्जे में बुलंद है, मैं फकीर दर्जे में थोड़ा नीचे हूं, लेकिन उसूल ये है अंतुमुल फुकरा इलल्लाह, तुम ऊपर हो या नीचे, फकीर होने के से अल्लाह के दर के हो, सारे तुम अल्लाह के दर के फकीर हो, वल्लाह गनीयुल हमीद, अल्लाह सबसे बेपरवाह सारे खूबियों वाला, इसलिए हम सब फकीरों को किससे मांगना चाहिए? अल्लाह रब्बुल इज्जत समझ कर अमल करने की तौफीक दे, हमारे ही में अल्लाह भला। किसी भाई के जहन में कुछ सवाल हो तो वो पूछ ले जी।